हमारी एक और नई वीडियो के अंदर। तो कैसे हो आप लोग? आई होप सभी अच्छे हो। भी आज राम भाई सर्वा है ना, तो भाई सुबह तो लग रहे एक व्लॉग जो पूरा कंप्लीट हो गया, दूसरे व्लॉग की स्टार्टिंग कर दी और इस व्लॉग में आपसे भी दिखाएंगे भाई। वैसे शाम होली काम जो है भाई, अब सोच रहे थे बंद करने की, फिर ये सोच रहे भाई अब ठंडा मौसम हो गया और इसकी स्टार्टिंग जो आज कर ले हुए हैं। फिर पिछले व्लॉग में बोल दिया था कि आज इसकी स्टार्टिंग करेंगे, पर भाई काम बहुत ज़्यादा था तो व्लॉग भी ज़्यादा बड़ा हो जाता, तो दूसरा पार्ट चालू कर दिया इसका। और फिलहाल सर्विस ले आए, सर्विस करेंगे और स्टार्ट करके आप सभी को दिखाते हैं। और हम भी भाई ये सोच रहे हैं कब ये स्टार्ट होए, कब इसकी आवाज़ सुने, कब इसको थोड़ा चला के देखें कब क्या होए। तो एक बारी करते हैं जुगाड़ इसका। फिलहाल टंकी नहीं रखी गई इसकी, फ्यूल टैंक, उसकी जगह हमने 2 लीटर की बोतल रख दी डीजल डाल के। और जो अपना रेडिएटर है पानी का, उसकी जगह हम सीधा पानी लगा देंगे, पाइप तक ट्यूबवेल तक पानी लगा देंगे। तो जुगाड़ भाई जितना स्टार्ट करके देखेंगे, 1-2 मिनट के लिए स्टार्ट करेंगे, फिर दोबारा बंद कर देंगे, फिर रेडिएटर पंखे वगैरह रख के फिर स्टार्ट करेंगे। तो बने रहो वीडियो में और लास्ट तक जुड़े रहना, मजा होगा। और आपसे भी देखना भाई कैसे स्टार्ट हो धूम हमारा का और कैसी आवाज आएगी। साउंड जो है जबरदस्त है, इंजन की मैंने सुन रखी है, आपसे भी सुन लियो। तो देख लो भाई, ये फिल्टर लगा दिया, डीजल फिल्टर यहाँ पे। और यहाँ पे जुगाड़ कर दिया इसका, 1 लीटर की बोतल लगाई रहा है, 1 लीटर की बोतल डीजल। और यहाँ पे ये लगा दिया स्टेयरिंग की, पक्की वाली स्टेयरिंग किया चलेगी। डीजल फिल्टर आ रहा है, अरे उरले मुगलाल ये जुगाड़ फिर या तो वापसी उसमें दे दे, पंप वगैरह लग के फिट हो गया काम आता। तो अब सलब मार कर देखनी है, टापट वगैरह सेट होने होंगे इसके। ले रहे टापट गेज हैं, बिना गेज के क्या मिलेंगे यहाँ, तो ऐसे ही मिलेंगे फिर। तो आओ बता मिलाने, आओ भी हैं हैं। हाँ अब सर्विस भी डालेगी भाई इसके अंदर। 2 बाल्टी ले रखी हैं, 6.5 लीटर की, 4 सिलेंडर है, 12-13 लीटर आवा इसमें। तो गुरु में जोनियर में थोड़ा हुआ है, 6-7 लीटर आवा है इसमें, तो 12-13 लीटर आवा। ये देख मिस्त्री ऐसा में चाहिए बिन देखे टापट मिला दे, बिना गेज के। हाँ जा दुबई लेके जाओ तो नेट गई और रेत में गाड़ी चलानी थी। साइड हो जाओगा यो क्या सिस्टम है बीच में हैं, पिन पंप फीड पंप, हमारे पिन पंप को है फीड पंप। अच्छा इसके नीचे ही हो गए, समझ गए मैं। इसमें अलग और हम दूसरा हुआ है। सही सिस्टम है, कर दिया चालू करा कर रीस मेरी रीस नहीं हो सकती। तो सो जाएगा बुढ़ा हो लिया। रिटायरमेंट दे दो भाई, इस 50-60 लाख रुपये मुझे। रिटायरमेंट नहीं कर दो नहीं कुछ भी, थोड़ा सो ज्यादा आजकल यू तपस्या चल रहा आए ठीक करने लग जाए। पानीपत दुकान कर ले, रुक जा खड़ तू, पानीपत दुकान कर ले जनरेटर की। एक के सिलेंडर हो इसमें, तो ना इसमें सिलेंडर का तो सिस्टम है। फिर इसमें ऊपर पिस्टन रहा इसमें ऊपर। अरे नीचे हाँ फिर मैं क्या कर रहा ऊपर तो है फिर यू इन काम छेड़ ले। पानीपत गुआने मोड़ पे 1 नंबर का काम चल लगा। जनरेटर हाथी मार दिखा करिए, बांध कर दिया करिए जिंजना ने नू। हाँ पूरा को आया लगा, पूरा आया लगा जरूर मारिया करा नू। अच्छा सही मैं स्टार्ट करता है तोड़ दिया, झटका मारा टूटता है इसके बस नहीं भाई। इंजन देखियो भाई स्वराज था के, कमेंट करके बताओ ये था कि स्वराज का इंजन। अब इसके ऊपर भी लगाऊंगा कुछ ना कुछ, पीछे वाला हिस्सा ले आएंगे इसका। किसी भाई पास पड़ा हो कोई दुकान वीडियो देख रहा हो तो दे बता दियो भाई। नया कच्चा हो स्वराज का, सेंटर गियर में जो साइड गियर मारे जो सेंटर जो है साइड गियर में जो आ रहा वो स्वराज का लगाऊंगा इस साइज का। बाकी सारी चीज़ ठीक है। इसके जो पिस्टन है वो निकाल देंगे, सब बड़े पिस्टन डाल देंगे इसके ऐड में, ऐड कसकट जो दूसरे डाल देंगे। कई काम ऐसे कर देंगे कि इसका इंजन भी जो पावरफुल हो जाए और भी और नुकसान नहीं करे। और टर्बो जो वो छोटी लगा देंगे, क्योंकि इस पर टर्बो छोटी लगाएंगे तो ये बड़ा काम करेगा। तो बड़े टर्बो लगाएंगे फिर इसका कुछ ना कुछ फट जाएगा, फिर ये काम नहीं करता। तब की बारी सारी चीज़ सोच समझ कर हम इस इंजन के करेंगे। सर्दियों में अभी गर्मी ज़्यादा है, तभी तो
फिलहाल इस तई फुर्सत नहीं मिल रही। बेल्ट टाइट कर दे भाई बढ़िया। फुरकान ये घी है यू 7,000 रुपये का रहा। नीचे नट देख लिए, नीचे बैठे देख रहे नट के बड़ी। आ जा नीचे नोचा दे रहे हो, हम ऊपर देख रहे हो। बहुत जट्ठे मरवा रहा तो मी रात दूसरी चला रहा मिस्त्री। जोंडियर का ट्रैक्टर कौन सा है यू? जोंडियर का स्वराज है। कड़ा लिख रहा ट्रैक्टर पूछा मैंने, इंजन थोड़ी पूछा। ट्रैक्टर कौन सा है यू? स्वराज जोंडियर हो रहा, पीछे स्वराज नहीं है। आगे जोंडियर पीछे स्वराज तो क्या बन गया यू? स्वराज प्लस जोंडियर दोनों भाई। स्वराज क्या है? ये बनेंगे जोंडियर का पापा स्वराज। काठी पे डरी है। अच्छा जब स्वराज स्टेयरिंग चल रहा है जब तभी मुड़ेगा। अच्छा स्वराज ब्रेक लगा जब तभी रुकेगा। जब आके देखो मास्टरिंग भी जब ये काम करा फिर पिछले हिस्से में अगला चल पड़ेगा, नहीं चल पड़ सकता। अगले में पिछला चल सकता। फिर तो दोनों की जरूरत है। फिर रोहित बन गया नहीं, रोहित बन गया जो तू कर रहा। पिछले चल लगा, अगले भी पिछले चल लगा। ओए तुमने क्या बन गया यू? जोंडियर का पापा स्वराज। जोंडियर का पापा स्वराज चेक कर लिए मेरे तन्नू सूट का बोल दो तुम भी। हाँ सही है तो करना चाहिए। ऊपर लेट तेला हुआ नहीं, इतना रगड़ा आटा खा जाएगी अगर नहीं रहा। बहुत पड़ेगा भाई, चेक कर लेगा मेरी। 6.5 जाए ले, फिर क्या हो गया? 4 लीटर हो गया। दूसरा आधा गेर। मेरी बात सुन, फिर देख गेज मार के मैं कट कला देने इस गेज पूरा भर फायदा नु को ला जाए कितना तेल आवे इसमें नु कोई फायदा है? ज्ञान है नहीं। हाँ हाँ ये देख इसमें कितना आया कितना नहीं आया। भाई इंजन लेकर आए थे उस टाइम पर, उसके भाई थे क्या कर यार? रुक जा कर यार, बता देंदा पानी नहीं, पानी पुनी तो कर ले मैं ऊपर बोल रहा देख रहे। एक मिनट रुक तो जा, पूछ रहा किसी तो कुछ तुम चूस करवा रहा। रुक तो जा यार। ट्रक वाला इंजन देख क्या यार। अरे तेल काट दिया, यू चेक कर कुछ डाल लेना फूफा। नाश पकड़े मेरे, अभी ठीक करके देता है। अभी ठीक करके देगा ये भाई बुलेट प्रूफ शूटर वाली। पीछे ना लगे अभी, पीछे जान दे। मैं पीछे जान दे ना लगी। एक बार रेस दे ले, रहन दे। शिफ्ट के साथ निकाल दूंगा फिर बाहर। क्या के फिल्टर बड्डी या सिस्टम है जो गैस पर चूल्हा लगा रहा हो, गैस सिलेंडर लग गया करा। क्या स्टॉप क्या मिस्त्री यो देख सप्लाई सिस्टम बना दिया। चीज चेक कर रहा था मैं। फिल्टर किसका लेगा यो? ट्रैक्टर कौन से का बोल तू बता। यो लोन में फार्म ट्रैक्टर कोई। अरे पेंट मारो इस पर। हाँ मेरे काम कर ले, फार्म ट्रैक लिख रहा है इस पर। इसमें फिलहाल इसकी टेस्टिंग ले लो, फिर इसमें कल उतार कर भगा दो और फिर मैं लेके आऊंगा स्वराज का। भाई फिलहाल मैं हर दौर कामयाब नहीं है। यो जमींदारी में कामयाब है। ओए कुछ नहीं यो फार्म ट्रक का सामान ला रहे हैं अपना, ओनली स्वराज का जोंडियर का है। अब मेरी बात सुन, कल लेगा स्वराज का फार्म ट्रक जो है खेती में कामयाब होगा, पर हमारे पास कामयाब नहीं है। ठीक है, तो इसलिए हम फार्म ट्रक का सामान नहीं यूज करेंगे तो टेस्टिंग लेकर दोबारा उतारा भगा देंगे। साफ करना सूखी रहना। फिलहाल भाई काम चला लिया इसका, सुबह इसने उतारा भगा देंगे, नया लेकर आऊंगा अपना स्वराज का लेकर आऊंगा। फिलहाल तब लेट हो जाएंगे, एजेंसी बंद होली, कल संडे है, परसों आएगा। हाँ कल है, फिर कोई बोल रहा है नोजल मंडी चला रहा भाई, चेक करो रे। लो भाई अब देखते हैं एक बार स्टार्ट करके।
थोड़ा सा ऊपर का पानी कर ले बड़ा के इसमें अगली नहीं बतावा और दूसरा क्या थोड़ा थोड़ा करो और मेरा स्टार्ट अभी हवा निकाल रही है। वो तो मेरे पता है निकाल रहा तू पानी डाल के सलाब मार पूरी इसकी 1 मिनट बस अगली नहीं पंखा लगा देने इसके ऊपर चलाने तो बिना बात अरे पंखा लगा दे हवा की देर जाकर हैं पंखा लगा दूं क्या लगा रहा कार्रवाई तू 1-2 लीटर पानी लेते हैं करता है तेल है पानी सही तेल है यू इन कौन को स्टार्ट हो गया पाइप लगा दिया लगा फिर पहला फिर वेस्टेज के ऊपर चल रही है मैं समझ नहीं आ रही बात ये नुकसान जो है मेरा ना मोटर होने का वो इसका लास्ट में हाँ अरे यू सारा वायरिंग वाला इंजन है भाई ऐसे वैसे इंजन नहीं है मैक्सिको का इंजन है कोई वो इंजन नहीं है पीट का थोड़ा कल पीट का बना रहा क्या हो रेस देख कितनी रेस देख दूसरे का ही मतलब चल जा रहा है यू अपने जो बाहर कर चौथा एक गिर पचमा लगवाना पड़ा है छोटा रहा कमरा है चक्कर इसके मतलब ज्यादा हो जाएंगे हाँ तो तोड़ रहा 5 गियर लगवाना पड़ा इसमें फॉर्च्यूनर का ऑटोमेटिक का गियर बक्स जो लगा हुआ था ना वो तो फॉर्च्यूनर के इसके आप जा वो तो चले जाओ सीधा मुझे तले रखी वीडियो है नहीं फॉर्च्यूनर क्या इसके आगे भाई ये बहन जो रोज रोज ने फाइल करा आते हैं रास्ते में जाते बाबूजी प्रणाम ये देखो भाई अब चल आजा डंडी जोर में रही लैंडो कुछ नहीं किया गए 4 सिलेंडर है मारे जोर जवानी इंजन में जवानी है भाई इंजन में पूरी चलो भाई दिल्ली है निकी जो नहीं हवा कटे निकी नोजल जो ऑयल लीक है इसलिए हवा कटने लग रही है और पहले सलब में इंजन स्टार्ट है वो पानी भर का चकम पर लिया लो भाई पानी भी गिर दिया जगह सारा पानी इतना चल पड़ा नीचे पानी अच्छा रोहित भाई हाथ तो डालो हाथ ना दे पानी निकलेगा पानी निकल जान तो कोई दिक्कत नहीं इसमें ओ बोला था इसका चलो कल को है आज मूड बढ़िया नहीं है आ गया तेल आ गया देखिए आ गया तेल का मैटर था भाई तेल आ गया इसमें 2 लीटर पानी डालो ओला नहीं इसमें यार वो धुआं खड़ी जाओ उसके ऊपर सही यू कड़ा मुंह फंसका वो पड़े ले ये नीचे जाएगा हैं नीचे जाना इतने स्टार्ट होने में कुछ दिक्कत आएगा हां सही कह रहा हमारे 1.5-2 घंटे स्टार्ट हो जाएगा 2 घंटे में रह जाएगा इसके ऊपर मिलता भी सब कुछ नहीं मैक्सिको जाना पड़ा मेरे को टिकट करा के वीजा लगवा के मैक्सिको मिलेगा सामान इसका चलो भाई दोबारा देखते हैं फिर अब हो गया भाई स्टार्ट देखो आवाज सुनो भाई आवाज
अरे इसका उल्टा पूछा रखा है इसका एक कर दिया सारा ना सारा एक कर दिया इसने तो वो छोड़ दिया काम नहीं तो चेक कर लेना मुझे इसका हटेल स्टीयरिंग मुझे पानी गिरने दे रे दिसंबर पानी गिर के भाई दोबारा से करते हैं स्टार्ट। आवाज कैसी आवाज है दम नहीं आवाज में आदमी में दम जॉन्डियर भी तेरे यार लिंडिन जॉन्डियर है ये स्वराज है भैया, स्वराज है, जॉन्डियर का नाम हटके नहीं आ जाए। स्वराज जॉन्डियर का पापा हाँ नाम दर्द है सही हो अरे ओ नहीं ओ जॉन्डियर है ओ मारा है ओ सब का डैडी है उसकी नहीं बोल रहे हम भाई यू खड़े हैं ट्यूशन के में एजेंसी में नहीं एजेंसी में उनकी बोल रहे यू तो सब का डैडी है ये तो किंग है ही फिर भाई अपना, जॉन्डियर नहीं तो टोचन किंग है ये तो किंग है। हां आई आवाज कोठे तक भाई हम भारी बात किसी आवाज थी भारी बात है ना बता दो खेत में था हम दूसरे खेत में था भाई और आवाज गई इसकी पानी गाड़ी का गिरना 2-3 किले दूर से है भाई, आवाज सुनते हैं। आने वाली भाई भारी बात है टैक्स का जा रहा है और दिन दिन में 8 मिनट हो गए कानपुर हां से चल लिया ये भी दिखा चलाएगा नहीं इनकी तरह का लो भाई देखो पानी गिरने लग रहे और कर दिया स्टार्ट। स्टीयरिंग भी काम कर रही भाई, पूरा प्रेशर है। आवाज एक नंबर है भाई, आवाज तो आवाज भाई। आवाज सुनो भाई एक बारी। भाई आवाज एक नंबर की होगी। एक नंबर की आवाज आ रही भाई, एक नंबर की। नेक रेस दिन दे पूरी तंगड़ी आवाज। भाई कर दिया स्टार्ट अपना स्वराज। स्टार्ट इंजन हो गया और नुकसान कर गया अल्ले फिर दोबारा खोल लोगे इसने। अब पूरा काम करके बढ़िया तरह से 100 लगा के 100 सा नहीं हाँ रेडिएटर लगा पंखा लगा कर लेना काम टंकी बैठ के टंकी बैठ के లను పోండి దేమరే